मेडिसिन की बात में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ग्रिलिंगटेस डीएक्स की। हम जानेंगे ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप का कॉम्पोजिशन क्या है, इसके यूज क्या है, इसके सिमिलर ब्रांड कौन कौन से होते हैं, इसके डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, और हम इसके प्राइस और इसको बनाने वाली कंपनी की भी बात करेंगे। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए, इसकी बिल्कुल भी ना कीजिए। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम किसी नई टॉपिक पे नया वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन के माध्यम से खबर आप तक पहुंच जाए। आइए जानते हैं ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप के कंपोजिशन के बारे में। ग्रिलिंगटेस डीएक्स के प्रत्येक 5 ml में डेक्सोमेथर्फेन 10 मिलीग्राम और क्लोरफेनिरामिन मैलेट 2 मिलीग्राम होता है। डेक्सोमेथर्फेन एक एंटीटसिव है और ब्रेन में स्थित कफ सेंटर पर काम करता है और कफ की फ्रीक्वेंसी को कम करता है। क्लोरफेनिरामिन मैलेट एक एंटी एलर्जिक है जो कि हिस्टामिन 1 रिसेप्टर को ब्लॉक करता है और एलर्जी की वजह से बार बार होने वाले कफिंग को कम करता है। आइए जानते हैं ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप के यूजेस के बारे में। कफ एंड कोल्ड की कंडीशंस में ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है। ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप का उपयोग ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में किया जाता है। ड्राई कफ में बार बार खांसी आती है लेकिन बलगम नहीं निकलता है। एलर्जिक कफ की कंडीशंस में ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है। एलर्जी के कारण कई बार बार खांसी आती है और रुकने का नाम नहीं लेती है। इसके ट्रीटमेंट में भी ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है। ग्रिलिंगटेस डीएक्स के सिमिलर ब्रांड्स में कोरेक्स डीएक्स फाइजर की, एस्कोरिल डी प्लस ग्लेनमार्क, आस्ताकाइन डीएक्स मैनकाइंड की आती है। इनके अलावा भी बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे हैं जो डेक्सोमेथर्फेन और सीपीएम कॉम्बिनेशंस में मार्केट में अवेलेबल हैं। आइए जानते हैं ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप के डोजेस के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर्स के द्वारा किसी भी दवा का डोज पेशेंट की उम्र और उसके बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट की जाती है। वैसे डेक्सोमेथर्फेन का सामान्य डोज 0.5 मिलीग्राम पर केजी पर डे है। इसको 6 से 8 घंटे के अंतराल में डिवाइड करके दिया जा सकता है। इतना ध्यान रखना चाहिए कि डेक्सोमेथर्फेन दिन भर में 30 मिलीग्राम से अधिक ना हो। ग्रिलिंगटेस डीएक्स को 12 साल से अधिक के पेशेंट के लिए 5 ml दिन में 3 बार दिया जा सकता है। 6 से 12 साल के पेशेंट के लिए 2.5 ml दिन में 3 बार और 6 साल से नीचे के पेशेंट्स के लिए पीडियाट्रिशियन डॉक्टर की सलाह पर ही इस सिरप को दिया जाना चाहिए। आइए जानते हैं ग्रिलिंगटेस डीएक्स के साइड इफेक्ट के बारे में। इसके साइड इफेक्ट में कुछ ऐसा नहीं होता है जिसमें मेडिकल अटेंशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो, लेकिन कुछ लोगों को स्लीपीनेस, ड्राई माउथ, कॉन्स्टिपेशन, रेस्टलेसनेस और डिजीनेस जैसे लक्षण हो सकते हैं। ग्रिलिंगटेस डीएक्स सिरप की प्राइस 126 रुपये 38 पैसे प्रति 100 ml बोतल की है और इसको बनाने और इसकी मार्केटिंग करने वाली कंपनी का नाम फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड है। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कीजिए। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम किसी नई जानकारी पर कोई नई वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन के माध्यम से खबर आप तक पहुंच जाए। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। भारत माता की जय। वंदे मातरम।